जय हिंद, वंदे मातरम एंड भारत माता की जय। स्वागत है आपको ऑन द फौजी शो। टुडे वी हैव विद अस वेरी स्पेशल गेस्ट कर्नल अश्वनी ठाकुर। सर, थैंक यू सो मच। इट्स एन ऑनर एंड अ प्रिविलेज टू होस्ट यू ऑन माय चैनल। फॉर दोज हु डोंट नो, सर हैज सर्व्ड ओवर 34 ईयर्स इन द इंडियन आर्मी। ही वॉज कमीशन्ड इन द रेजिमेंट ऑफ आर्टिलरी एंड सर इज एन एलुमनस ऑफ OTA चेन्नई। ही इज एन एविड हॉट बलून एयर पायलट। We will get to know more about that. He is an avid scuba diver, mountaineer, and he's heavily into sports, adventure. So we will talk about that. We'll talk about Army Adventure Wing, and he has conducted many operations in counterinsurgency as well. Sir, thank you so much channel पर आने के लिए। I have been listening and hearing so many stories from Sumit sir about you, जहाँ पे आप GTO भी हैं अपेरेंटली। सो देर आर मेनी टैलेंट्स विच यू हैव, सो वी विल टॉक अबाउट दैट सर। Yes, Josberg. First of all, thank you very much for calling me in your channel. That is इट्स an honor एन for me. ऑनर फॉर मी सर। सर, फॉर आर Yes. व्यूअर्स, कैन यू प्लीज एक्सप्लेन कि व्हाट इज आर्मी एडवेंचर विंग एंड व्हाट ऑल डज इट डू? In army, there is a wing known as Army Adventure Cell, and that cell looks after all the adventure activities of Indian Army. And lot of officers and men are posted there. It is in our headquarters in Delhi, and this cell is just looking after only the adventure part. It may be air, ground, or underwater. Wherever it is mostly a volunteer officer or a jawan or a JCO has to volunteer for the courses in our Army Adventure Cell. And once you volunteer, then the call letters come, then you join the basic course, then the intermediate, and then the instructor's course. This is how it works, and it is a very good field for army officers to fill up their dreams if they have a dream of adventures without even spending a single penny from their own pocket. Yeah, I must say, the government provides a best opportunity for our officers, JCOs, and men to show their courage and determination to do something away from their routine job. That is what Adventure Cell is. Great, sir. What all activities does it conduct? Actually, it is basically for only the persons who are in the armed forces. And there is a calendar which comes in our training year. It always comes to all the regiments. Which all courses are there and how, what are the dates, what are the duration of the courses, and this all comes in a calendar form to all the units. Then units ask their officers, men or JCOs, to give their volunteer certificates and their name for the courses if what they want to join. The courses may be all aero sports, right from hot air balloon, paragliding, free fall, everything is there. Then we go on to the ground. It is from mountaineering to trekking to everything. Then underwater scuba diving courses. So there are numerous courses. It is around 20 courses which are there. So then we apply for it. Then it goes to our MT director, military training director. They pass the names and then you go and do first your basic course. Then if you qualify in your basic course, then you are called for intermediate course. Then for your instructor courses. So basically, I started my career with hot air ballooning. So I did all these courses. And there's a lot of scope of going abroad, doing those exercising, showing your something different nature, which you generally show every day in your daily routine work in armed forces. Though adventure is every day for us, right? From 24 hours, 12 to 12. It may say AM or PM, it is up to you. But it's 24 for us, but it is again more than 24 if you want, then there is an adventure cell for you. Great. Sir, where all did you lead? Did you lead any expedition for mountaineering and all? Because I read that you're a mountaineer. I am a mountaineer. I did two, three summits. I led a NCC girls team twice Okay. in this mountaineering expeditions. Generally, I
did my mountaineering, started my mountaineering when I joined NCC. I was posted in NCC. So NCC girls, I have done it. Then I had also selected NCC girls for Mount Everest, though I didn't go myself. But I was in the selection team of NCC girls who went to Mount Everest. Great. So there are many NCC cadets who watch the channel. Can you please explain ki how can they go for such courses? Actually, Army Adventure Cell doesn't have any courses for NCC. But in NCC, there are a lot of adventure activity, which is by NCC directorate. So there again, they also give all the letters to all the NCC directorates under the NCC Directorate Delhi. They pass it all the information to all the NCC headquarters, and then it is given to each battalion. And then the students are selected from them. A team from NCC Directorate Delhi, they go, they select the students, make a small team, and after that, they are given a training in the camps. And then the team goes for all kind of, mostly it is ground adventures which we do in NCC. Okay. So, like, what kind of selection tests are conducted in battalions? In NCC battalions, again, for it is basically a voluntary. We take a volunteer who are already NCC members. So, we ask for all the boys and girls who are NCC cadets about their name. When their name is come, then a small team for NCC directorate, which is in Delhi, they come, they send a small team who are specialized in selection of those persons for that particular expedition. They come, they go to each NCC directorate in India, and there the persons from different battalions come, the cadets come from different battalions. Then they are put through some physical tests to see their endurance ability and can they be trained to go for those NCC expeditions. So these are the camps which come in. So in camps, they come, we select them, and then we make a small team. Small team is selected. Then we tie up with some institutes. They give a training about 11 days. And then these cadets are taken. There are only, everything is on government expenditure. And then there's a team is made, expedition is planned, and then those expeditions are taken. Good instructors are there, qualified people who take the cadets for these expeditions. So I have led one selection of Mount Everest. But it has been a long time back. It was maybe in 2000, I think, 18, around 18, I have done all these things. Great. And sir, is there any limit? Only I retired from NCC only. Okay, sir. First, may I please request you ki if we can do this in Hindi? Because majority of the audience are from Hindi world. All right. Theek hai, no problem. Hindi mein bol denge. Samajh aana chahiye sabko. Jo maximum hai, un sabhi ko achhi cheez samajh mein aani chahiye. जी सर बिल्कुल एंड सर हाउ इज योर एक्सपीरियंस एज एन हॉट एयर बलून पायलट एंड वो कैसा एक एक्सपोजर है बिकॉज देखने में बस ऐसा लगता है कि यार बस बैठना है वो उड़ जाएगा हवा में वापस आ जाएगा लेकिन देर इज सम टेक्निकलिटी इन्वॉल्व्ड इन इट तो कैन यू प्लीज एक्सप्लेन इसको मैं ये आप बताने से पहले मैं अभी थोड़ा सा अपने बचपन में जाऊंगा ओके क्योंकि अगर ऐसे सीधा बता दूंगा तो वो वन टू वन हो जाएगा यू आर फ्रॉम एयरफोर्स बाल भारती स्कूल राइट सर यस मैं बचपन में एयरफोर्स बाल भारती स्कूल में था उसके बाद रामलाल आनंद कॉलेज से मैंने अपनी ग्रेजुएशन की उसके बाद मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन राजस्थान यूनिवर्सिटी से की और मतलब एक अलग सा इसको बाद में बात करते करते मैं इसमें आता हूँ बचपन से ना मुझे सपने देखने का बहुत शौक था मुझे सपने और सपने भी कैसे हवा दुनिया को ऊपर से देखना है हवा में से देखना है या माउंटेन है तो उसपे चढ़ के देखना कि कैसे चढ़ाई होती है कितना टाइम लगता है चढ़ने में और क्या क्या मुश्किलें आती हैं पानी के नीचे की दुनिया हमारे टाइम पे इंटरनेट वगैरह कुछ नहीं था तो एक नेशनल ज्योग्राफी करके बुक आती थी जो लाइब्रेरी में अवेलेबल होती थी स्कूल लाइब्रेरी में और खरीदने के हमारे पास इतने मीन्स नहीं थे सो लाइब्रेरी में पढ़ के वो बुक देख के मुझे लगता था दुनिया तो यहाँ पे है पर उस दुनिया में मैं जाऊं कैसे तो दिमाग खूब घूमता था पेरेंट्स इतना अफोर्ड नहीं कर सकते
क्योंकि ये सारी चीजें बहुत महंगी थी, तो मुझे लगा कि यार मुझे कैसे करना चाहिए। तो पहले तो सिर्फ सपने सपने थे, पर जब ग्रेजुएशन कर ली तो उन सपनों ने बहुत ज्यादा, सपनों में आके उन सपनों में मुझे बहुत तंग करना शुरू कर दिया कि मुझे ये सब कुछ करना ही है। तब मैंने सोचा मुझे इन सपनों को पूरा करने के लिए क्या करना चाहिए। फिर मैंने जॉब ढूंढने की कोशिश की, कौन सी ऐसी जॉब है जिसमें मेरे सारे सपने सच हो जाएं। तो पुलिस, CRPF, BSF, आर्मी, मैंने सब चीजों को स्टडी किया। फिर मुझे लगा कि नहीं, आर्मी ही एक ऐसी जगह है, या डिफेंस फोर्सेस, जहां पे मेरी ये सारे सपने प्लस जो मैं हूं आज, जो मेरी नेचर है, जो मैं करना चाहता हूँ लाइफ में, जिसमें मैं कंफर्टेबली काम कर सकता हूँ, और आई विल बी हिट इन दिस, तो मुझे लगा ये आर्म फोर्सेस है। अब मैं एक, जब मैंने स्कूल में साइंस नहीं पढ़ी, मैंने 11th में कॉमर्स ली, 12th में कॉमर्स, ग्रेजुएशन में कॉमर्स, तो जब मैं आर्मी ज्वाइन करने का सोचा, उस टाइम पे मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं थी। एयरफोर्स में नहीं जा सकता था, नेवी में नहीं जा सकता था, क्योंकि मेरे पास साइंस नहीं थी। तो मैंने सोचा अब आर्मी ज्वाइन करता हूँ। तो फिर मैंने आर्मी का सोचा, फिर आर्मी के पता लगाया, आर्मी में जाने के क्या क्या रास्ते हैं। तो पता चला कि CDS होता है, फिर CDS का एग्जाम दिया, और उसके बाद मैंने CDS किया, उसके बाद SSB क्लियर की, और फिर मैं OTA ज्वाइन किया। पर मेरे सपने मुझे जीने नहीं दे रहे थे, वो सपने बार बार आ रहे थे। तो जब मैंने ज्वाइन की यूनिट, तो मैं जाते ही, जबकि कार रैलीज होती हैं आर्मी में, उस टाइम पे कार रैलीज होती थी, तो मैं जाते ही सिलेक्ट हो गया कार रैली टीम में। तो ओके जिंदगी के 2 साल मैंने सिर्फ कार रैली की या अपने कोर्सेज किए। उसके बाद वहां से निकल के फिर अपने प्रोफेशन में फंस गए। फिर एट द एज ऑफ 40, मुझे लगा मैंने तो अपने सपने जिए ही नहीं अभी तक। एट 40 ऐसे कुछ सर्कमस्टांसेस बने, कोर्सेज आए, मेरे पास टाइम भी था, मैंने अपने सीनियर ऑफिसर से बोला कि अब मैं अपने सपने जीना चाहता हूँ, तो मैं भी एयर से स्टार्ट करूंगा, तो मैं एक कोर्सेज करना चाहता हूँ हॉट एयर बैलून का। उन्होंने बोला, दे वर वेरी गुड, उन्होंने बोला आप करिए। मैंने फिर वॉलंटियर किया, और फिर मैं बेसिक कोर्स के लिए गया। सेंट्रल इंडिया में, मध्य प्रदेश में एक जगह है, वहां पे गया। वहां पे जाके फिर मैंने बेसिक कोर्स किया, और बेसिक कोर्स में मैं सबसे सीनियर ऑफिसर था जो कोर्स करने आया था, और जो इंस्ट्रक्टर था वो मेरे से बहुत जूनियर था। उस टाइम पे मैं लेफ्टिनेंट कर्नल के रैंक का था, और वो सिखाने वाला कैप्टन के रैंक का। बट जब वही बात सीखना तो सीखना, फिर रैंक्स की बात ही नहीं आती। तो वहां से मैंने अपने एडवेंचर की शुरुआत की। इससे पहले आपको मैंने बताया कार रेसिंग मैं कर चुका था, कार रैलीज, उसके बाद मैंने राइडिंग भी शुरू कर दी थी आर्मी में, और थोड़ा ठीक ठाक राइडर भी बन गया था। और बस ऐसी उसी के बीच में एक मौका आया जहां मुझे शूटिंग करने का मौका मिला। मैं असम राइफल शूटिंग टीम में चला गया, माय मैं गॉड इंसर्जेंसी नॉर्थ ईस्ट में था, वहां पे सिलेक्ट हो गया असम राइफल की टीम में। और मऊ में एक कॉम्पिटिशन होता आर्मी का, AIA कंपटीशन, उसमें पार्टिसिपेट कर दिया, पिस्टल फायरर था मैं। तो ऐसी चीजें अपने आप आती चली गई। जो आपका सपना होता है ना, जैसे शाहरुख खान बोलता है, अगर आप कुछ करना चाहते हो तो कायनात मिलके आपको वो करने के लिए मजबूर कर देती है, सेम हमारे साथ हुआ कि जो मैं करना चाहता था वो अपने आप ही चीजें मेरे पास आती चली गई। फिर मैं हॉट एयर बैलून फर्स्ट टाइम गया, बेसिक कोर्स किया, सीनियर भी था, लोग इज्जत भी करते थे, बट मैंने भी काफी मेहनत की। तो उसके बाद फिर इंटरमीडिएट कोर्स किया, उसके बाद फिर इंस्ट्रक्टर कोर्स किया, फिर इंस्ट्रक्टर भी रहा, उसके बाद फिर खूब सारे एक्सपीडिशंस किए काफी रेजिमेंट्स के लिए। तो हॉट एयर बैलून एक बड़ी मजेदार चीज है, इसका कोई कंट्रोल नहीं है। आप इसको सिर्फ दो तरह से कंट्रोल कर सकते हो, या असेंड कर सकते हो या डिसेंड कर सकते हो, वही दो कंट्रोल इसमें होते हैं। और जिन दो चीजों को बोलते हैं कभी मत मिलाओ, आग, मतलब कहीं जहां गैस के पास आग नहीं होनी चाहिए, यहाँ दोनों चीजें पास पास होती हैं। गैस बास्केट में होती है जिसमें आप खड़े होते हो, और आग आपके सर के ऊपर 1-2 फीट ऊपर फ्लेम जल रहा होता है। तो बेसिकली जब आपने कोई कैंप फायर वगैरह अटेंड किया होगा, तो जब आग जलती है तो धुएं से आप देखते हो ऊपर तक धुआं जाता है, छोटे छोटे ऐश के पीसेस भी हवा में जाते हैं। तो वही प्रिंसिपल हॉट एयर बैलून का है कि नीचे से हम फ्लेम डालते हैं, और ऊपर जो बैलून होता है वो एक सिंथेटिक कपड़े का होता है। अगेन, कपड़ा और आग तो वैसे ही
एक दूसरे के अगेंस्ट हैं, पर देखो हम कितना क्लोज रखते हैं। तो जैसे भी जिसने भी हॉट एयर बलून बनाया उसने हर चीज का ध्यान रखा। तो वो एक फ्लेम है, फ्लेम में से जब फ्लेम जाता है, एक स्टोव है बर्नर जिसको बोलते हैं, बर्नर में से एक लंबा फ्लेम जाता है, वो फ्लेम से फिर काफी सारी हॉट गैसेस प्रोड्यूस होती हैं, गर्मी पैदा, वो गर्मी उस बैलून के अंदर कैद हो जाती है और वो फिर आहिस्ता आहिस्ता राइज करना शुरू करता है। तो अगर आप कम फ्लेम देंगे, कम गर्मी होगी तो नीचे आएगा, ज्यादा गर्मी होगी तो ऊपर जाएगा। यही दो चीजें हमारे हाथ में होती हैं। इसके अलावा उसकी स्पीड वही होगी जो बाहर हवा चल रही होगी, डायरेक्शन इसकी वही होगी जिस डायरेक्शन में विंड चल रही हो। सो अगर आप देखें कि हाइट पे जाते रहे तो हर हाइट में 100 फीट के बाद जनरली डायरेक्शन विंड की और विंड की स्पीड चेंज होती रहती है। तो इस हिसाब से हम दो बैलून एक टाइम पे फ्लाई करते हैं, एक सीधा ऊपर जाके नीचे की तरफ आता है, एक नीचे से ऊपर की तरफ जाता है। तो जहां जिस तरफ हमने जाना होता है, जहां हमें फेवरेबल विंड और फेवरेबल डायरेक्शन मिल जाती है, फिर दोनों उसी ऑल्टीट्यूड पे फ्लाई करते हैं। इस तरह से हम जाते हैं। बहुत मजेदार चीज है, नीचे हमारे पास गैस सिलेंडर होते हैं जो हम खड़े हैं जिन पे, और फिर एक पाइप से ऊपर गैस स्टोव पे जा रही होती है और वहां पे फ्लेम जल रहा होता है। बस उस फ्लेम के कंट्रोल से हम 3 से 4 5 घंटे या हम कई बार डे एंड नाइट फ्लाइंग सिर्फ इन्हीं से करते हैं। उसके लिए क्या करते हैं, क्योंकि गैस लिमिटेड होती है, तो जैसे गैस सिलेंडर खाली हो गया, उड़ते हुए हम गैस सिलेंडर चेंज करके और जो खाली गैस सिलेंडर को नीचे जमीन पे, नीचे आके ग्राउंड पे छोड़ देते हैं और नया उड़ते उड़ते ही उठा के वापस बास्केट में डाल देते हैं और फिर उसको सिक्योर कर देते हैं। तो ये चीजें हैं, देखने में बड़ा ऐसा लगता है स्लो सा कहाँ जा रहा है, बट इट इज द मोस्ट सेटिस्फाइंग थिंग टू फ्लाई। एक ऐसी चीज आप उड़ा रहे हो 4 से 5 हजार फीट के ऊपर, जिसपे आपका सिर्फ एक ही कंट्रोल है, ऊपर और नीचे, बाकी सब आप नेचर की हिसाब से चल रहे हो। कई बार होता है, कई बार हमने देखा कई ऐसी लेक्स के ऊपर आके हमारा बलून फंस गया कि 2 घंटे तक ना तो वो आगे हवा ना पीछे हवा, हवा स्टिल, हम भी स्टिल लेक के ऊपर, नीचे पानी, कोई जाने का रास्ता नहीं। फिर किसी को बोट में बुलाया, बोट वाले नीचे आया, उसको रस्सी फेंकी, उसने बोट वाले ने रस्सी बांधी बोट में और फिर वो कोने तक हमको लेके गया और फिर हम लेक के बाहर आए। ऐसे बहुत सारी चीजें हैं। एक बार हम फ्लाई कर रहे थे, वेदर एकदम ही खराब हो गया, एकदम आया और रेन, हमें इमरजेंसी में लैंड करना पड़ा। तो लैंड करते करते जो सिटी का सबसे गंदा नाला होता है उसी के अंदर जाके हम गिरे, और उसके बाद 1 महीने तक कितना भी लक्स से हम नहा लिए पर हमारी बॉडी से स्मेल नहीं गई। तो दीज आर द एडवेंचर्स जो हमने किए हैं। जी ऐसा होता है कई बार फ्लाई करते करते टाइम आया कि आउट ऑफ कंट्रोल हो गया बैलून, स्पीड बहुत ज्यादा हो गई, उसको लैंड नहीं हम कर सकते थे। 3 या 4 नॉटिकल माइल से ज्यादा अगर स्पीड होने से हमें थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है लैंडिंग में, क्योंकि इसके नीचे कोई पहिए तो है ही नहीं, वो बास्केट हमें जमीन पर लाके रखनी पड़ती है। अगर स्पीड तेज है तो वो बास्केट जमीन पर लगने के बाद बैलून के अंदर हवा भर जाती है और वो आपको 1 किलोमीटर तक घसीटता हुआ ले जाता है। आप किसी हालत में रुक नहीं सकते, आप सिर्फ बैलून उसके बास्केट के अंदर चुपचाप बैठ जाएं और कोई शरीर का हिस्सा बाहर ना निकालें क्योंकि वो कट जाएगा, और फिर भगवान पे दया करें कि अब बैलून कब रुकता है और हम लोग इस बास्केट से बाहर आएंगे। तो ऐसे कई सिचुएशन आए कि भगवान कहाँ फंस गए, आज निकाल दे, कल से नहीं फ्लाई करूंगा। पर जब हम उतर गए, चोटें वोटें जो छोटी मोटी लगनी थी लग गई, उसके बाद देखा बैलून भी सेफ है, बास्केट भी सेफ है, मैं भी सेफ हूँ। फिर सोचा यार क्या मजा आया था, ये पिछले 15 सेकंड कितने अच्छे बीते थे, कितने एडवेंचरस थे, एक बार और ऐसा लाइफ में आना चाहिए। तो मतलब बदतमीज हो जी जाते हो, पहले बोलते कभी नहीं उड़ूंगा, अगली बार बोलते हो कि यार ऐसा मौका एक बार और आना चाहिए। बढ़िया ये सारी चीजें उड़ते हुए कई बार हमें लगता है कि स्पीड बहुत तेज है, अब बैलून को कैसे रोकना है। तो जो बड़े बड़े पेड़ होते हैं, जैसे आम का पेड़ जो बहुत बड़ा होता है, तो कई बार हम उसमें जाके अपने बास्केट को क्रैश कर देते हैं ताकि बास्केट पेड़ में फंस जाए, बैलून आगे चला जाए, अल्टीमेटली फिर हम, फिर क्या होता है उसके बाद फायर टेंडर को बुला के बास्केट ऊपर से उतारनी पड़ती है, फायर ब्रिगेड को बुला के। तो ये सारी चीजें हैं, लोगों के घरों के ऊपर से उड़ना, बिल्कुल नीचे उड़ना,
एडवेंचर है, ये सिर्फ करने से ही आदमी उसका रोमांच समझ सकता है, बोलने से कम लगता है। अब जो मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे लग रहा है मैं वापस उस टाइम पे पहुंच गया, से आप सबके दुआओं के कारण है स्टिल वो मेमोरीज इतनी यंग है हमारी। तो ग्रेट हॉट एयर बलून सिर्फ एटमोसफियर के डायरेक्शन पे चलता है, कंट्रोल सिर्फ एक है, या उसको आप ऊपर ले जाएं या उसको आप नीचे ले जाएं। तो दिस इज इट। और एक पायलट होता है, एक को पायलट होता है, दो होने बहुत जरूरी है, और एट ए टाइम हम दो बैलून उड़ाते हैं ताकि एक दूसरे के हम नजर में रहे, इमरजेंसी होने से पता हो कौन सा कहाँ लैंड हुआ है। सेकेंडली, हॉट एयर बलून के साथ नीचे हमारे साथ ट्रक या कोई भी गाड़ी चलती है जो हमारे लिए इमीडिएट हेल्प होने के लिए हमारे नीचे, हम उसको देख रहे होते हैं, हमें दिख रहा होता है, उसको गाइड करते हैं कि कौन सी रोड से कैसे जाना है। बट एक नीचे ग्राउंड सपोर्ट पूरा, एक ट्रक और एक जीप हमारे साथ हमेशा रहता है। हमने डे नाइट ऑपरेट एडवेंचर एक्सपीडिशंस किए हैं, ईस्ट से नॉर्थ, साउथ से नॉर्थ टू साउथ, ईस्ट टू वेस्ट, मैंने कोई 5 से 6 किए हैं। टू ग्रेट ग्रेट सर, मैंने एक चीज और देखी, आपने बोला था आप स्कूबा डाइविंग भी की है आपने, वो उसका एक्सपोजर क्या मिला आपको? उसका इतना ज्यादा एक्सपोजर नहीं है मेरे पास। स्कूबा डाइविंग का भी हमारे कोर्सेज होते हैं, ये हिमाचल में मेन है, उसके बाद बेसिक कोर्स वहां से होता है, फिर नीचे जा, फिर हम गोवा की तरफ जाते हैं, वहां पे करते हैं कोर्सेज। तो स्कूबा डाइविंग का बस एक मैंने बेसिक और इंटरमीडिएट किया था, पर ये एडवेंचर है, इसका कोई स्पेशल फोर्सेस से लेना देना नहीं है, ये एडवेंचर ओके कोर्स है जो जनरली लोग पैसा खर्च करके भी बाहर कर सकते हैं। ओके, स्पेशल फोर्सेस का अलग है, यू मीन टू स्पेशल से? फोर्सेस का अलग है, उसमें मैं कभी नहीं था, ओके ओके पर ओके हाँ ग्रेट एडवेंचर्स के हिसाब से था, तो बीच में मिल जाते थे स्पेशल फोर्सेस वाले भी। तो बीइंग ए सर्विस ऑफिसर, एक दूसरे से लगाव तो होता है, एक दूसरे को हम पहचानते भी हैं, तो उनके साथ भी कर लेते थे। तो ये मिला जुला सा एक्सपीरियंस प्रोफेशनल्स, हम तो एमेच्योर में आते थे ज्यादातर, तो प्रोफेशनल एमेच्योर का मिला जुला, फिर आर्मी का, आफ्टर टू ड्रिंक्स के बाद नए नए अपना स्टैंडर्ड मेंटेन करना कि यार आज ये ग्रेट करके ही छोड़ना चाहे कुछ भी हो जाए। ये सब चीजें हैं, मतलब आप कह सकते हो एडवेंचर कॉकटेल, इट इज ग्रेट एडवेंचर कॉकटेल जनरली हम करते हैं, एडवेंचर सेल वाले और जो प्रोफेशनल्स हैं, जब मिल जाते हैं तो वो कॉकटेल हो जाता है। तो फिर कॉकटेल का मजा तो आप समझ ही सकते हैं, किसी भी तरह का कॉकटेल हमेशा एक नया स्वाद देता है।